बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नर की हेल्प लेने के बाद जो है, क्योंकि एडवर्ड्स कॉलेज गवर्नर के अंडर होता है, और उसके बाद जो है मैंने उसकी दो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की मीटिंग जो है वो चेयर की। कल जो है वो 14वीं बोर्ड ऑफ गवर्नर की हमने मीटिंग चेयर की। हमने 13वीं बोर्ड ऑफ गवर्नर की मीटिंग में कुछ टास्क दिया था, और अपने लोगों को जो हमारे उस बोर्ड ऑफ गवर्नर के मेंबर्स हैं, उसमें मैं जो है एक अपने नौजवान भाइयों को और बहनों को और हमारी जो यूथ है उनको एक खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ कि इस वक्त जो है हम फॉर्मर फाडा जो मर डिस्ट्रिक्ट है, हम जो है एडवर्ड्स कॉलेज में 14 स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं, 7 बच्चों को और 7 बच्चों को, और फर्स्ट ईयर से जो शुरू होंगे। और उसमें हमने शर्त ये रखी है कि जिसने मेट्रिकुलेशन किसी भी मर्ज डिस्ट्रिक्ट के स्कूल से की हो, ये नहीं कि वो किसी पेशावर या कराची या लाहौर से उसने की हो, किसी भी मर्ज डिस्ट्रिक्ट के लोकल वहीं पे स्कूल में की हो, उन जो है बच्चे और बच्चियों को हम 14 स्कॉलरशिप दे रहे हैं, जिसमें 7 बच्चे हैं और 7 बच्ची हैं। उसके साथ साथ हमने नए स्कॉलरशिप इंट्रोड्यूस कराए हैं, जिसमें हमने जो है वो स्पेशल पर्सन जो है हमारे जो डिसेबल पर्सनस हैं उनको भी हम 5 स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं। साथ साथ जो है हाफिज़ कुरान को हम जो है वो जो हाफिज़ कुरान होंगे उनको 3 स्कॉलरशिप्स दे रहे हैं। और उसके साथ साथ हम ट्रांसजेंडर जो है स्पेशली उनके लिए भी हमने जो है वो 3 स्कॉलरशिप्स जो हैं वो रखी हैं। उसके साथ साथ हमने माइनॉरिटीज़ के लिए स्कॉलरशिप्स रखी हैं तकरीबन 25। उसमें जो भी माइनॉरिटीज़ के हमारे बच्चे हैं उन्होंने अगर 90% या अबव मार्क्स लिए हों तो उसको हम 75% जो है वो एडवर्ड्स कॉलेज में कंसेशन देंगे। इसी तरह अगर किसी ने 80% या उससे एबव 89 तक परसेंट तक मार्क्स लिए हों तो उनको जो है हम 50% कंसेशन देंगे। और इसी तरीके से 70 to 79% मार्क्स इसने लिए हों तो उनको हम 25% जो है वो अपनी फ़ीस जो है उसमें कंसेशन देंगे। तो ये हमने एक नई पॉलिसी इंट्रोड्यूस कराई है एडवर्ड्स कॉलेज में, ताकि हमारे बच्चे जो कि फाटा में हैं, डिसेबल हैं, हाफिज़ कुरान हैं, ट्रांसजेंडर है, माइनॉरिटीज़ के हैं, ताकि वो भी इस स्कूल्स इस एडवर्ड्स कॉलेज के से मुस्तफ़ीद हो सकें। इसी तरीके से हम बाकी स्टूडेंट्स को भी जो अचीवर्स हैं, जो कि हाई ग्रेडर्स हैं, उनको भी मुख्तलिफ़ चीज़ों में हम जो इंशाअल्लाह ताला उसमें हम स्कॉलरशिप दे रहे हैं। मैंने फ़ैसला किया है कि मैं एडवर्ड्स कॉलेज, क्योंकि जिसका मैंने आते ही जो उसको देखा उसका कोई इतनी अच्छी पोजीशन में नहीं है, मैं चाहता हूँ कि एडवर्ड्स कॉलेज उसी पोजीशन में जो माजी में हमारे बड़े जो स्कूल में पढ़े हुए हैं, कॉलेज में पढ़े हुए हैं, उसी पोजीशन में हम लेकर आएँ। तो मैं इंशाल्लाह बहुत जल्द वहाँ की फैकल्टी, वहाँ की जो टीचर्स हैं उनके साथ एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करने के जा रहा हूँ, उनसे तजावीज़ लेंगे कि हम इसको किस तरह बेहतर कर सकते हैं। और साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट है कि मैं वहाँ के स्टूडेंट्स के साथ भी एक कॉन्फ्रेंस करना चाहता हूँ, राउंड टेबल करना चाहता हूँ, उनसे मशवरे लेना चाहते हैं कि हम एडवर्ड्स कॉलेज की बेहतरी के लिए क्या क्या कुछ कर सकते हैं, ताकि उसको हम उनके मेयार के मुताबिक लेकर आएँ। तो उनसे भी इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द राउंड टेबल होगी, उनसे फीडबैक ली जाएगी, उनसे उसी के ऊपर जो है इंशाअल्लाह ताला हम इम्प्लीमेंटेशन करने जा रहे हैं। हमारे प्रपोजल में है कि इंशाअल्लाह ताला हम 2 एडवर्ड्स कॉलेज नए खोलें, जो एक साउथ खैबर पख्तूनख्वा में हो और एक नॉर्थ खैबर पख्तूनख्वा में हो, क्योंकि बहुत सी फैमिलीज़, बहुत से लोग, बहुत से बच्चे ये अफोर्ड नहीं कर सकते वो पेशावर और यहाँ पे तालीम हासिल करें, सीटें कम होती हैं। इसलिए हम इस चीज़ को जो है वो बढ़ाने के लिए हमारी एक कमेटी हम बना रहे हैं, जिसपे हम उस पर जो है वर्कआउट करेंगे कि हम किस तरीके से जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला में और जो है हमारे शुमारी इलाका जहाँ नॉर्थ में जो है हम एक जो है एक जो है वो एडवर्ड्स कॉलेज खोलने के लिए। और साथ साथ ने फैसला किया है कि एडवर्ड्स कॉलेज जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उनको बाय फेजेस इंशाल्लाह हम उनकी सोलराइजेशन शुरू करने के जा रहे हैं। तमाम एडवर्ड्स कॉलेज को हम सोलर सिस्टम पे लेकर आ रहे हैं, ताकि जो है वो उस पर भी उनकी बचत हो सके। मैं एडवर्ड्स कॉलेज के बोर्ड ऑफ गवर्नर के मेम्बरान का बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ, जिन्होंने एक ही मीटिंग में जो उनको हमने टास्क दिया था, उन्होंने हमारे लिए मुख्तलिफ़ चीज़ों को, मुख्तलिफ़ उनके जो पैसे जो जहाँ पे ज़रूरत नहीं थी खर्च करने की, उनको कट करके उन्होंने हमारे नौजवान बच्चे और बच्चियों के लिए इतनी स्कॉलरशिप्स लेकर आए हैं। इंशाअल्लाह ताला फ्यूचर में भी हम अपने बच्चे बच्चियों के लिए काम करेंगे। और एक आखिरी बात है कि जो है एडवर्ड्स कॉलेज में रेगुलर प्रिंसिपल की जो कमी थी इंशाल्लाह उसको भी पूरा करेंगे, ताकि एक प्रॉपर प्रिंसिपल वहाँ पर हो और हम एडवर्ड कॉलेज को उस मेयार पर लेके आएँ जो एक ज़माने में था। लिहाजा मुझे आप लोगों की इमदाद की भी ज़रूरत होगी, आप लोगों की सपोर्ट की भी ज़रूरत होगी कि हम इसको अपने जो है पाँव पर दोबारा खड़ा कर सकें। शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी।